मॉन्स्टर जोड़ा कि या भितर अच्छी तले अच्छी कुकुराइल मिलगला स्कॉटलैंड रे खरा इनफिनिक्स आज हूँ 3rd डे लास्ट डे ऑब्वियसली आज आम पलैबू से डॉल्फिन स्पिरिट बोट ट्रिप्स भी ये अच्छे आम जानू बोट ट्रिप्स नबू कि नहीं किंतु डॉल्फिन मु केवे देखिनी आज आसछु देखापी देखा जाऊ देखा हो कि नहीं आपण मैंने सांगे इनफॉरमेशन सेंटर अच्छी ऑफ सीजन अच्छी एबे नाही अक्टोबर जाए अच्छी नवेम्बर ना एबे माने बंद अच्छा एप्रिल जाके ओपन हम मन बहुत दुख हो गला एपर्तंत मुझे डॉल्फिन देखी पार्ली स्कॉटलैंड रे फिर भी यू नो देयर इज ऑलवेज अ नेक्स्ट टाइम आज संडे बोली सबू जगह पूरा पूरी बंद अच्छी आम बहुत जगह प्लान करूँ जापरनु किंतु एबे मु आपन गोटे बढ़िया जगह देखेबी जोठी मो स्वामी आगु ऑलरेडी आसते जोठी सी चाहूले हिस्ट्री रिक्रिएट करने से जो फोटो मुझे सहित भी शेयर करी जगटा हूँ यहाँ ये लिखाई फेथ होप एंड चैरिटी तो यही जगह बसिक स्वामी आम फोटो उठे एबे बसिक मुह पूरा खराब कर दी मन पूरा दुख हो जाए कौन है कौन है नहीं कौन मन कहीं दुख सब बंद आज बंद है आम कौन कर बस सब बंद हाँ बस एबे आसिलु एटा गोटे बढ़िया ब्रिजटा इनफर्मरी ब्रिज एबे पुणी आम आरपट साइड को पलि आसलु नेस आइलैंड जीवाई ना यहाँ हूँ नेस आइलैंड ये गोटे कुकुर बसला भाला देखा कि एक्चुअली से बसिन मत लगे सतरे बस ना कौन बहुत ही छोट छोट माने बहुत ही छोट आइलैंड टा मूड कहीं खराब कर सब बंद बंद है कौन है से आम कौन कर गाड़ी सुविधा नहीं गाड़ी हम कौन अच्छे समय हम ना कौन एत व्यस्त कहीं मुह कहीं कर यहाँ एत पाखरे जे यू भी से ब्रिज देखा वाओ बहुत छोट हेले भी मजेदार ना है ना खरा टे होगला बेलू लगुच माने शांति मिलगला स्कॉटलैंड रे खरा एबे मु आपण मानकु एई साइड टा देखौची पुणी बुलिक आम आसबू को पटे यही पटे आसबू एपटे आसिक एई साइड रे बसबू से मु आपण को यही जगहटा देखी है ठीक अच्छे कलरफुल गछ गुड़ा एत सुंदर देखा जाउची माने ये खाली साइट सीइंग करिया को चारियाडे खाली चलिकी जीवाकू भी मजा पाखापाखि 20 किलोमीटर आम 2 दिन भीतर चल सारूँ आहरी चलिया बाकी अच्छे एत बढ़िया देखा यहीटा हूँ आइलैंड ये छोटियाटा जोठी की लैंड कनेक्टिविटी नाही खंडिया खंडिया है बहुत बड़ न मुझे कही सिटी पाखरे नदीर जो माने साउंड जो पानी स्रोतर जो साउंडटा एते बढ़िया हिलिंग आम सब जो सो राति रे यही साउंडटा लगे सो आबे यहाँ पूरा डायरेक्ट आम शुणुचु एत बढ़िया लगुच मैं सब दुख पूरा दूर हो गला ब्रिज आसीगला यहाँ हूँ आइलैंड यहाँ दिनर 3टा समय सूर्यंकर पोजिशनटा देख
कथा अच्छी माने स्टोरी एटा जे नेसी गोटे होची मॉन्स्टर जोड़ा कि या भितर अच्छी तले अच्छी कुकुराइल वाओ कितने सुंदर लगुच ये हम आइलैंड पाखक आसिलु अपोजिट साइड को ऑलरेडी आसी गलु ये साउंड सब बेले आम शुणिकी राति शो एवं पूरा पाखर शुणु पूरा गछड़ा एत सीधा है नेस आइलैंड गछ माने पूरा सीधा टिके भी बंका टंका ना यहाँ भी आइलैंड गोटे पार्ट आम भी आसु जो पानी माने कनेक्टिविटी किसी ना लैंड कनेक्टिविटी ना पानी चारिआडे अच्छी एपट्रे पानी एटा लैंड एपट्रे पानी गछर कंडी को एमती कर बन साप हला देखा यार गोटे ना कौन दिखाई ना मुझे आपण मानू यार अदर साइड देखेबी देख उल्टा साइड ये आम फोटो उठाऊलु यही साइड मुझे देखी एवं मो स्वामी आसी बस देखुं क्या लगुच भल लगुच तुम कि बढ़िया लगुच बढ़िया लगुच केते बढ़िया साउंड ना मजा हस ना सेमती ना पागल तो यहाँ गोटे ग्लोरीयस मेमोरी रे बना जोटा कि 1914 रु 1918 भितर जो वॉर होता से जो मैंने निज जीवन देते पैरिश ऑफ इन्वेनिस द मेयर ऑफ द बर्ज एंड पैरिश जो मैंने कि बर्ज और पैरिश रू थे इन्वेनिस रे जीवन दे देते से वॉर से यहाँ हूँ गोटे डिस्टिलरी पटे जे भी माने ये जेहेतु तैयारी हुए जो नेस वाटर रे मद सब तैयारी हुए जे भी चाहिए टेस्ट करने आसिया को आसपारे केते 6-7 पाउंड थाए एंट्री फीस तापर जेते टेस्ट कर पारे केन लाग बेकार खाया तो आई वोंट रेकमेंड द व्यू इज गुड कहीं बाण और लाइटिंग देखापी मो बापा कुआड़े भी जापरेंगे सो ये वीडियो आप देखिए इन्वेनिस आम आसवेनिस बन फायर हो फर्स्ट टाइम मो लाइफ रो मुझे देखी आगुरी मुझे भी देखनी आउ कौटी भी देखी सो आम एंजॉय कलु वीडियो करते पर्यटन देखिए हाफ एन आवर लाइटिंग है जी मुझे आई होप यू विल एंजॉय